ऐसी नोजल वाली बॉटल में सरसों का तेल, दूसरी में नारियल का तेल और तीसरी में बादाम का तेल आप भर के रखे हैं। और ये मौसम सबसे ज़्यादा सटीक है। सुबह के समय टेम्परेचर काफ़ी डाउन हो चुका है। अभी मैंने अपने नाक में 10-10 बूंदें दोनों नासा छिद्र में डाली हैं और 2 बूंदें इसकी मैंने अपनी नाभि में लगाई है। ऐसा करने से आपकी श्वास की नलियाँ, कंठ की नलियाँ कफ से मुक्त हो जाएंगी। उसमें जमी हुई कफ निकल जाएगी, नई कफ नहीं जमने पाएगी। और सबसे बड़ी बात है कि सांसों का आवागमन, ऑक्सीजन का इंटेक आपका 4 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा नलियों के साफ़ होने से।